हेलो बच्चों, हमारी मिनी ट्रैक्टर मिट्टी लोड करने गई है, लेकिन जेसीबी को तो भूल गई है। तो चलो हमें इस डंपर ट्रक में इसको लोड करके अपने मिनी ट्रैक्टर के पास ले चलते हैं ताकि मिट्टी लोड हो सके। तो चलो बच्चों चलते हैं। बच्चों, हमारी मिनी ट्रैक्टर अभी मिट्टी लोड करने का इंतज़ार कर रही होगी और अभी जेसीबी तो यहीं है। अरे अरे रुको बच्चों, ये देखो नन्हा खरगोश कितना प्यारा लग रहा है ना। बच्चों वो देखो, वो तो हल्क मॉन्स्टर है और उसका घर भी है, लगता है अपने घर की हिफाजत कर रहा है। चलो चलो बच्चों, देर नहीं करते हैं, जल्दी चलते हैं क्योंकि हमें मिनी ट्रैक्टर के पास पहुंचना है। तो चलो चलते हैं। अरे अरे रुको रुको बच्चों, ये देखो यहाँ तो पेड़ गिरा हुआ है। पता नहीं इस पेड़ यहाँ पर कौन छोड़ दिया है। बच्चों ये देखो, यहाँ पेड़ गिरा हुआ है और इस पेड़ के वजह से हमें जाने के लिए रास्ता नहीं मिल रहा है। तो चलो इस पेड़ को हटा देते हैं। तो चलो पहले इस पेड़ को हम हटाते हैं ताकि हमें जाने के लिए रास्ता मिल जाए। बच्चों ये देखो, इसके नीचे तो पुलिस बाइक यहाँ पर दबी पड़ी है और साथ में पुलिस भाई भी हैं। देखो, ये लगता है जब पेड़ गिरा था तो इसके नीचे दब गए थे, इसीलिए तो पुलिस भाई अपनी बाइक के साथ यहीं पर फंस गए थे। तो हम इनकी मदद करते हैं और इन्हें किनारे कर देते हैं। बच्चों चलो अब चलते हैं क्योंकि हमें वहाँ पहुँचना है ताकि हमारी मिनी ट्रैक्टर मिट्टी लोड कर सके। बच्चों इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। रुको रुको बच्चों, ये देखो यहाँ पर तो कुछ दबा हुआ लग रहा है। ये देखो यहाँ छोटे छोटे टायर हैं, पता नहीं ये किस गाड़ी के टायर हैं, लेकिन कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो इसे हम अपने डंपर ट्रक में रख लेते हैं और इसको देखते हैं कि यहाँ क्या है। बच्चों ये तो हेलीकॉप्टर लग रहा है। ये देखो यहाँ पर तो हेलीकॉप्टर दबी हुई है। ये तो ग्रीन कलर का हेलीकॉप्टर है, बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ना बच्चों। ये देखो यहाँ पर लगता है ये दबी हुई थी हमारा हेलीकॉप्टर। तो चलो इस हेलीकॉप्टर को भी हम साइड में कर देते हैं और आगे चलते हैं क्योंकि हमें ये जिसके पहिए हैं उस गाड़ी को भी देखना है कि ये किसके पहिए हैं, और साथ में हमें मिनी ट्रैक्टर के पास भी पहुँचना है ताकि हम मिट्टी लोड कर सकें। अरे रुको बच्चों रुको, ये देखो यहाँ पर तो एक गाड़ी पलट गई है। देखो ये तो मॉन्स्टर कार है। बच्चों ये देखो, ये तो मॉन्स्टर कार है और इसके दो पहिए गायब हैं। इसमें जो हमको जो लगता है जो पहिए हमें मिले थे शायद ये इन्हीं गाड़ी के हैं, तभी तो ये यहाँ से जा नहीं पा रही है। अब हम इस पहिए को इस गाड़ी में लगा देते हैं ताकि ये चल सके। तो चलो बच्चों इसे हम लगा देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने इस गाड़ी के टायर को लगा दिया है। अब ये मॉन्स्टर गाड़ी बिल्कुल तैयार है चलने के लिए, है ना। बिल्कुल रेड कलर में है और बहुत ही प्यारी लग रही। इसके पहिए भी बहुत मजबूत हैं और ये चलते भी बहुत अच्छे हैं। तो बच्चों चलो हम चलते हैं क्योंकि हमें मिनी ट्रैक्टर के पास पहुंचना है मिट्टी लोड करने के लिए। हम देर नहीं करते हैं, चलो चलो हम चलते हैं। तो बच्चों चलो चलो चलते हैं, हमें मिट्टी लोड करना है हमारे मिनी ट्रैक्टर में और हमें इस जेसीबी को भी वहाँ पहुँचाना है ताकि मिट्टी जेसीबी में लोड करके ट्रैक्टर में डाल सकें। बच्चों हमें जल्द से जल्द वहाँ पहुँचना है, लेकिन यहाँ के रास्ते तो बहुत ऊंचे नीचे पर हैं। देखो हमारी गाड़ी को चलने में भी प्रॉब्लम हो रही है। तो चलो अब हम चलते हैं अपने मिनी ट्रैक्टर के पास ताकि हम मिट्टी लोड कर सकें। बच्चों वो देखो हमारी मिनी ट्रैक्टर खड़ी हुई है। अब हम इसमें जाके मिट्टी लोड करेंगे ताकि हमारी ट्रैक्टर आगे जा सके। बच्चों हम मिनी ट्रैक्टर के पास पहुंच गए हैं। अब अपनी जेसीबी को हम नीचे उतार लेते हैं और फिर मिट्टी लोड करना शुरू करते हैं। तो चलो बच्चों हम मिनी ट्रैक्टर के पास पहुंच गए हैं। अब चलो अपनी जेसीबी को उतार लेते हैं इस डंपर ट्रक से, और थोड़ा धीरे उतारेंगे नहीं तो हमारा जेसीबी टूट भी सकता है। तो चलो हम अपनी जेसीबी को उतार लिए हैं। अब हम अपने मिनी ट्रैक्टर में मिट्टी लोड करेंगे। तो चलो मिट्टी हम लोड करना शुरू करते हैं। हम अपने मिनी ट्रैक्टर में मिट्टी भरते हैं।
ये हमारी रेड कलर की मिनी ट्रैक्टर है और इसकी ट्रॉली भी रेड है। तो चलो हम इसमें मिट्टी, एक हमारी गाड़ी कंप्लीट हो गई। हमारी मिनी ट्रैक्टर एक भर चुकी है। अब हम दूसरे में भरेंगे इस ग्रीन वाले मिनी ट्रैक्टर में, ताकि ये भी जल्दी से लोड हो जाए और हम यहाँ से मिट्टी लेके जा सकें। ये देखो बच्चों, हमारी ग्रीन वाली मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली भी भर जा रही है जल्दी से। इस जेसीबी की मदद से हमें मिट्टी भरने में काफ़ी आसानी हो रही है। बच्चों ये देखो, ये जेसीबी कितनी मदद कर रही है हमारी मिनी ट्रैक्टर की। अब ये देखो, हमारा मिनी ट्रैक्टर ग्रीन वाला भी भर चुका है। अब ये चलने के लिए रेडी है। बच्चों ये देखो, हमारी दोनों मिनी ट्रैक्टर भर चुकी है। इनकी ट्रॉली में हमने मिट्टी भर दिया है। अब ये बिल्कुल रेडी हैं जाने के लिए। तो पहले रेड वाली मिनी ट्रैक्टर आगे जाएगी। तो चलो ड्राइवर, आगे चलो। चलो ट्रैक्टर, अब हम चलते हैं और मिट्टी लोड करते हैं। तो ये हमारी रेड मिनी ट्रैक्टर यहाँ आ गई है। अब इसकी ट्रॉली से हम मिट्टी यहाँ नीचे गिरा देंगे। अब चलो हम अपनी दूसरी मिनी ट्रैक्टर को भी लाते हैं जो ग्रीन कलर की है। अब इसे भी हम लेके चलते हैं। देखो बच्चों, ये वाली ग्रीन ट्रैक्टर भी अपनी मिट्टी लेके जा रही है और हम इसकी मिट्टी को भी यहाँ पर गिरा देंगे। देखा बच्चों, हमारी मिनी ट्रैक्टर मिट्टी यहाँ से ले आई, लेकिन ये सब हो पाया इस जेसीबी की मदद से। हमने अगर जेसीबी यहाँ नहीं लेके आया होता तो हमारे मिनी ट्रैक्टर में मिट्टी कैसे लोड होता। इसके लिए तो हमारे डंपर ट्रक बहुत मददगार है। डंपर ट्रक ने ही जेसीबी की मदद की, इसलिए यहाँ तक ये पहुँच सका। हमारी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए बच्चों चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। चलो मिलती हूँ बच्चों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।